और आज मैं जब गोले को देखती हूँ ना तो मुझे लगता है कि मैं सही हूँ। मैं आज भी वो मम्मी नहीं हूँ कि क्या हुआ, जुकाम हो गया, डॉक्टर कौन सा सिरप दूँ, मैं नहीं करती। मैं देखती हूँ कि जब 5-6 दिन जो मैं चीज़ कर रही हूँ उससे नहीं फ़र्क पड़ा, फिर मैं डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ। तो मैं घर के जैसे अदरक का पानी, ये वो चीज़ें शहद में मिला के, मैं ये चीज़ें बहुत करती हूँ। जब बच्चे की सांस ना निकल रही हो तो अजवाइन और लौंग को तवे पे सेक के फिर मलमल में बांध के जहाँ पे बच्चा सोता है वहाँ तकिए पे रखो। तो सारा रात उसको वो आएगा और उसका नाक खुलेगा, उसको गर्माहट मिलेगी।